अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल ब्रादर मोबाइल 30 20। तो इन्फिनिक्स नोट 50 ग्रीन कलर की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। ये ब्लैक है और रेड है। तो ये हमारा व्यूवर सब्सक्राइबर प्यारा भाई है। तो इसकी ग्रीन कलर पसंद थी, भाई ने कहा मैं ग्रीन कलर ही लूँगा। बहुत अच्छा कलर है ग्रीन कलर। कलर ट्रांसपेरेंट आया है, ग्रीन वगैरह आ गए। और ये कॉमन पिन, और ये 45 वाट का चार्जर भी है, USB टू टाइप सी। ये वायरलेस चार्जर आ गया। ऑन किया भैया जी आपने सेट फोन? ये वायरलेस है। ये भाई ने ऑन भी किया।